This is based on the concept of electric flux in Gauss. Okay. So this is the figure which is given in the question. This is a cube having side A, and A has value 0.1 meter. Okay. This is the cube having side A, which is equal to 0.1 meter. In this, electric field is along x-axis, which is equal to alpha x to the power 1 by 2. It means the electric field is depends upon the value of x. Okay. Ey is 0, Ez is 0. It means if this is the x-axis, the electric field will go towards positive x-axis. It is Ex. What do you mean by that? Ey 0 hai, Ez 0 hai. तो सिर्फ x के अलोंग इलेक्ट्रिक फील्ड एक्ट कर रही है, तो जो आपका फ्लक्स होगा वो सिर्फ राइट और लेफ्ट फेसेस की वजह से होगा, क्योंकि अपवर्ड डाउनवर्ड फ्रंट और बैक वाले फेस में ये जीरो हो जाने वाला है. ओके, अब अल्फा की वैल्यू आपको गिवन है 800 न्यूटन पर कूलम मीटर रेज द पावर 1/2. आपका फर्स्ट पार्ट क्या है क्वेश्चन का, कैलकुलेट द फ्लक्स थ्रू द क्यूब. अगर आप फ्लक्स निकालना चाह रहे हैं मींस फाई इज क्वेश्चन का, आप यहां देख रहे हैं जो फाइव होगा वो सिक्स फेसेस की वजह से होगा. मैं आपको जैसे पहले बता चुका हूं कि ब्लू कलर का मार्कर विल शो द डायरेक्शन ऑफ एरिया वेक्टर एंड दिस मार्कर विल शो द डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड. ओके, देन इलेक्ट्रिक फील्ड इज ऑलवेज अलोंग दिस डायरेक्शन. सो अपर फेस विल हैव एरिया वेक्टर नॉर्मली आउटवर्ड, एंगल विल बी 90 डिग्री एंड वी नो फ्लक्स इज इक्वल्स टू व्हाट, ई ए cos theta, cos 90 is 0, that's why above it will be 0, for above surface it will be 0. For lower surface the area vector will be in lower direction, vertically downward I can say, and electric field in this direction, so again the angle is 90 degree, so again I can say the theta will be 90 degree, cos 90 is 0, there is no flux due to lower surface. Then front surface, for example this is the front surface, then area vector will be outward, normally outward if this is the front surface. Electric field is again acting in this direction, along this direction, then angle is again 90. So front face ki wajah se bhi, similarly back face ki wajah se bhi, ye jo angle ho jayega, that will be 90 degree, toh flux kitna ho jane wala hai, 0. To flux jo bacha ho in dono ki wajah se bacha, wo kaise bacha, aap dhyan dijiye. Ki agar aap flux nikalna chah rahe hain due to right face, it is EA cos. अब मुझे थीटा निकालना है, तो राइट फेस में जो आपका एरिया वेक्टर है वो इस तरफ जा रहा है राइट साइड, और ये भी राइट साइड जा रही है इलेक्ट्रिक फील्ड, तो थीटा कितना हो जाएगा इस केस में, 0 डिग्री. और इस केस में थीटा देखिए कैसा जा रहा है, इस केस में जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो इस डायरेक्शन में जा रही है, एरिया वेक्टर इस डायरेक्शन में जा रहा है, एंगल विल बी 180, सो इन दिस केस इट विल बी 180 डिग्री. तो दोनों केसेस में जो आपका फ्लक्स रहेगा राइट पार्ट की वजह से इट इज cos 0. Electric field is nothing but alpha x to the power 1 by 2. Area is nothing but a square. A square क्यों? Because cube के एक single face जो कि two dimensional है, ये एक square की तरह behave करेगा. That's why a to a इसका formula बन जाएगा. Alpha की value आपको 800 given है. X की value पता करनी है. क्योंकि मैंने right side की वजह से निकाला था, तो electric field x पे depend कर रही है, तो origin से यहाँ तक relation कितना हो जाएगा? यहाँ तक का a है. और यहां तक का भी क्या है, a, क्योंकि x एक रेडियस की साइड है, तो a प्लस a कितना हो जाएगा, 2a, इट विल बी 2a रेज टू द पावर 1/2 एंड इनटू में a स्क्वायर, सो इट विल बी 800 मल्टीप्लाइड बाय √2, a रेज टू द पावर यहां 1/2 बच गई, यहां 2 बच गई, इट विल बी 5/2. दिस इज माय फ्लक्स ड्यू टू राइट फेस. आई विल पुट द वैल्यू ऑफ a व्हेन आई विल कंबाइन दिस phi r एंड phi l. ओके, सिमिलरली जो phi l होगा, जो phi l होगा वो कहाँ होगा, e x खाली e टू e a cos 180 degree. इलेक्ट्रिक फील्ड इज अल्फा x पावर 1/2 इनटू में a स्क्वायर इनटू में -1. अल्फा की वैल्यू वी हैव 800. Alpha is 800, x is nothing but left part सिर्फ यहाँ तक है, तो यहाँ से यहाँ तक addition कितना रहा, a, it will be a raised to the power 1/2 into a square, और minus बाहर आ गया, it will be minus 800
a raised to the power 5 by 2. This is my phi in terms of Weber, in the unit of Weber it will be. Okay. अब मैं इन दोनों को ऐड करने वाला हूं. दिस इज इक्वेशन 1, आई कैन से दिस इज इक्वेशन 2. सो नेक्स्ट फ्लक्स विल बी phi right plus phi left. राइट की वजह से जो आपका फ्लक्स आया है 800, दोनों तरफ 800 कॉमन है, क्या है टेक कॉमन, a रे का पावर 5 बाई 2, a रे का पावर 5 बाई 2 भी क्या है कॉमन, तो a रे का पावर 5 बाई 2 क्या हो गया कॉमन. राइट में रूट टू है और यहाँ माइनस वन बच जाएगा क्योंकि कुछ नहीं है तो माइनस वन, तो रूट टू माइनस वन. सो इट विल बी 800 0.1 रे टू द पावर 5 बाय 2 इनटू में ये 1.41 होता है माइनस वन और जो इट विल कम्स आउट टू बी 1.05 वेबर. ओके कैलकुलेट द चार्ज विद इन द क्यूब. तो चार्ज विद इन द क्यूब क्या रहेगा, एज अकॉर्डिंग टू गॉस लॉ phi is equals to q by epsilon naught. Phi we have 1.5 is equals to q by epsilon naught. So q will be 1.05 into epsilon naught coulomb. I know the value of epsilon naught. It is 8.85 into 10 raised to the power minus 12 whole coulomb. So the total aapka charge jo aayega, it will be 9.27 into 10 raised to the power minus 12. 9.27 into 10 raised to the power minus 12. तो गाइस आपको तरीका पता करना है, बाकी सब कुछ इजी है यहाँ पर सोल्व करने के लिए. कोई भी डाउट हो तो प्लीज आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर लिख करके बताइएगा. ओके नाउ वी हैव नेक्स्ट क्वेश्चन. दिस इज द सिलेंडर, दिस इज द फिगर गिवन इन द क्वेश्चन, दिस इज द सिलेंडर, दिस इज द कर्व पार्ट ऑफ द सिलेंडर, दिस इज द फ्लैट सरफेस, दिस इज द फ्लैट पार्ट ऑफ द सिलेंडर. यहाँ पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड आपको गिवन है वो इस तरफ गिवन है और यहाँ पर इस तरफ, मतलब क्या है कि बीच में आपको ओरिजिन गिवन है, बीच में ओरिजिन के राइट वाला पार्ट इट विल बी प्लस एक्स, लेफ्ट वाला इट विल बी माइनस एक्स, और जो प्लस एक्स की अलोंग जाएगा वहां पर प्लस आई कैप लग जाता है डायरेक्शन के अकॉर्डिंग, और जो लेफ्ट में जाता है इट विल बी माइनस आई कैप. तो जो भी डायरेक्शन होगी इलेक्ट्रिक फील्ड की जो भी वैल्यू होगी वहां माइनस लग जाएगा माइनस आई कैप, एरिया वेक्टर की जो भी डायरेक्शन होगी वहां पर माइनस आई कैप लग जाएगा. और यहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड अगर ओरिजिन से, यानी ओरिजिन से राइट की तरफ देखोगे इलेक्ट्रिक फील्ड यहां लेनी है, यहां देखोगे यहां लेनी है, बट एरिया वेक्टर इज ऑलवेज परपेंडिकुलर टू द इलेक्ट्रिक फील्ड ईदर इन दिस केस और इन दिस केस. सो इलेक्ट्रिक फील्ड इज गिवन व्हाट, 200 आई कैप न्यूटन पर कूलम फॉर एक्स ग्रेटर देन 0 दैट इज ओरिजिन से राइट साइड, क्योंकि यहां सभी पॉजिटिव वैल्यू आएंगे, 0 से ज्यादा पॉजिटिव होती है, 0 से कम नेगेटिव होती है तो माइनस में गिवन है. ओके सो आपसे क्या पूछा गया है, फर्स्ट पार्ट दैट इज नेट आउटवर्ड फ्लक्स थ्रू ईच फ्लैट फेस, इट मींस दिस फेस एंड दिस फेस. अगेन आई विल टेक इट एज राइट फेस एंड दिस विल बी अ लेफ्ट फेस एज लेफ्ट फेस. सो phi r विल बी e डेल्टा s cos theta, e डेल्टा s cos theta, इलेक्ट्रिक फील्ड और डेल्टा s दोनों सेम डायरेक्शन में जा रहे हैं तो मैं यहां पर पुट कर दूंगा सीधे डॉट प्रोडक्ट यूज करेंगे, सीधा डॉट प्रोडक्ट, e विल बी नथिंग बट 200 i कैप डॉट. जो डेल्टा s होगा वो डेल्टा s i कैप लिख सकता हूं क्या मैं, हाँ बिल्कुल लिख सकता हूं. तो 200 डॉट प्रोडक्ट में i जो i डॉट i क्या होता है 1 होता है, इट विल बी 200 इनटू डेल्टा s, इट मींस आप इंटीग्रेशन की फॉर्म में अगर लिखोगे तो 200 इनटू डेल्टा s, डेल्टा s इसका सरफेस एरिया इट विल बी नथिंग बट i r स्क्वायर, और जब आप इसको टोटल कैलकुलेट करेंगे इट विल बी प्लस 1.57 वेबर. इसको सॉल्व करेंगे. ओके नाउ वी हैव phi लेफ्ट, लेफ्ट पार्ट का निकालने के लिए आपको चेक करना होगा पहले कि e डॉट डेल्टा s सेम टू सेम फिनोमेना, बट यहां पर आपको चेक करना होगा जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो माइनस में है, माइनस 200 i कैप डॉट. तो डेल्टा s क्या होगा, माइनस डेल्टा s इनटू i कैप, माइनस डेल्टा s इनटू i कैप क्यों हुआ, क्योंकि ये जो डेल्टा s की डायरेक्शन है ये तो माइनस i कैप की अलोंग है तो माइनस i कैप हो जाएगा. तो टोटल जो आएगा इस केस में भी
it will be 200 minus minus plus हो जाएंगे into my delta s integration क्या रहेगा pi r square और जब आप इसको total calculate करेंगे it will be again plus 1.57 into well okay so जो next plus रहेगा वो आप दोनों को क्या कर देंगे add कर देंगे ये तो each part में हम अलग अलग निकाल देंगे और plus through the side of the cylinder क्या रहेगा side of the cylinder देखते हैं ये side of the cylinder ये बनी curve यहाँ पर angle जो है वो कितना degree आ रहा है 90 so second वाले part के लिए B part के लिए I will say जो flux है वो है 0 third part के लिए हम क्या करेंगे phi जो total है वो phi r phi left और phi curve that is 1.57 plus 1.57 and plus 0 it will be 3.14 ओके तो इस चीज को आप ध्यान में रखते चलिएगा कि यहां पर 3.14 वेबर कैसे है दोनों को मैंने ऐड कर दिया जनरल और मैं कुछ नहीं कर रहा हूं यहां पर अब आपको निकालना है टोटल चार्ज अब नेक्स्ट पार्ट इज नेट चार्ज इनसाइड द सिलेंडर नेट चार्ज कैसे निकल जाएगा सेम टू सेम क्वेश्चन पाई इज इक्वल्स टू क्यू बाय एप्सिलॉन और अकॉर्डिंग टू व्हिच लॉ गॉस लॉ सो क्यू विल बी पाई इनटू एप्सिलॉन और पाई आपके पास है एप्सिलॉन की वैल्यू आप जानते हैं आंसर विल बी इन टर्म्स ऑफ कूलम तो वी है दिस कांसेप्ट दिस क्वेश्चन देखने में तो डिफिकल्ट लगता है बट होता बहुत इजी है सिर्फ आपको एरिया वेक्टर को समझना है और डायरेक्शन का खेल है सारा कुछ और इजी चीज का रोल नहीं है यहां पर ओके सो दिस इज दीस आर टू मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस और आपको इसको बहुत अच्छे से समझ लेने हैं दोनों एनसीईआरटी क्वेश्चंस है आप अच्छे से अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है प्लीज मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा सो थैंक यू वेरी मच